السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار جاتے ہیں اس جہاں سے انسان رفتہ رفتہ جاتے ہیں اس جہاں سے انسان رفتہ رفتہ تو بھی وہاں کا کر لے سامان رفتہ رفتہ محترم حضرات و خواتین تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف اس اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سب کو پیدا فرمایا اور اس کے بعد آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت بے شمار درود و سلام۔ دینی بھائی اور دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا ہے، لیکن اس کا خاص کوئی مقصد ہے۔ بغیر مقصد کے اللہ تعالیٰ کسی بھی مخلوق کو پیدا نہیں فرمایا۔ اگر ہم یہ کہہ لیں تو غلط نہیں ہوگا کہ دنیا کی زندگی ایک مسافر کی طرح ہے، انسان کے جتنے دن گزرتے ہیں گویا کہ وہ اس دنیا کی طرف قریب ہوتا جا رہا ہے جو کبھی ختم ہونے والی نہیں۔ ہر سانس اس کی عمر کو کم اور ہر قدم اس کی آخری منزل کے قریب کر رہا ہے۔ عقل مند شخص ہمیشہ اس منزل کے فکر میں لگا رہتا ہے جسے حاصل کرنے کے لیے اسے یہ موقع اللہ تبارک و تعالیٰ نے فراہم کیا ہے، نہ کہ دنیا کی رنگینیوں اور بھول بھلیوں میں الجھ کر اپنا قیمتی وقت، جو خاص وقت اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، اس کو وہ ضائع کرتا پھرے۔ محترم حضرات و خواتین، ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ ہماری اصل منزل اور ہمارا اپنا گھر جنت ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک ذمہ داری سونپ کر ایک محدود وقت کے لیے یہ دنیا کی زندگی عطا کی ہے، لیکن کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ ہماری تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیوں کیا ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد کھانا پینا ہے، ہنسی مذاق کرنا ہے، دنیا کی دولت سمیٹنا ہے، کوٹھیاں اور بنگلے بنانا ہے اور اپنی منمانیاں کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، ہمیں ان کاموں کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہے، بلکہ پیدائش کا ایک خاص مقصد ہے اور جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الزاریات میں ارشاد فرما دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ اور میں نے انسانوں اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں۔ اپنی عبادت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا۔ دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے، جیسا کہ سورہ غافر میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، شروع میں نے جو آیت پڑھی تھی، یا قوم انما هذه الحیاۃ الدنیا متاع وان الاخرۃ ہی دار القرار، یعنی اے میری قوم، یہ دنیا کی زندگی چند دن کی لذت ہے، یقین مانو کہ قرار اور ہمیشگی کا گھر تو آخرت ہی ہے۔ قرار اور ہمیشگی یہاں پر نہیں ہے بلکہ آخرت میں ہے، بلکہ آخرت کے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں گے تو دنیا کی زندگی گھڑی بھر کا ٹھکانہ ہے، مختصر وقت ہے، ایک گھڑی دو گھڑی لگتی ہے۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یونس میں ارشاد فرماتا ہے، وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ، اور جس دن اللہ انہیں جمع کرے گا اور انہیں ایسا معلوم ہوگا کہ جیسے وہ دنیا یا برزخ میں دن کی صرف ایک گھڑی رہے تھے، یعنی
अल्लाह तबारक व तआला जब उनको जमा करेगा तो उनको ऐसा महसूस होगा कि दुनिया में एक दिन का कुछ हिस्सा, एक घड़ी रह करके आए हैं, और सारा वक्त उनको भूल, सारा वक्त वो दहशत के मारे भूल चुके होंगे। क्या हम नहीं देखते कि दुनिया में एक से बढ़कर एक पैसे वाले आए, जाहो मनसब वाले आए, फिरौन, हामान, कारून, शद्दाद, ये सब आए और दुनिया से जा चुके। इन सब को उनकी फौज, ताकत और सल्तनत नहीं बचा पाई। इसीलिए आप देखेंगे कोई भी दुनिया का शख्स, यानी खास तौर से काफिर, मौत का इनकार नहीं करता है। सारी चीजों में इख्तलाफ हो जाता है, लेकिन दुनिया में मौत का इख्तलाफ किसी ने भी मौत का इनकार नहीं किया है। अल्लाह का इनकार कर दिया, दोबारा जिंदा होने का इनकार कर दिया, लेकिन मौत का इनकार कोई नहीं करता है। मगर अफसोस, ये लोग मौत से नसीहत नहीं लेते, लेकिन ये काफिर मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने का इनकार करते हैं। मोहतरम हजरात और ख्वातीन, मैं ये कहना चाहता हूं कि एक मुसलमान का ये अकीदा होता है कि हमें मरना है और मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है। हम सफर में हैं, हमारी असल मंजिल और हमारा अपना घर जन्नत है। मेरे दीनी भाई और दोस्तों, हमने उस मंजिल के लिए क्या तैयार की है? हमने उस दुनिया के लिए क्या तैयारी की है जो दुनिया कभी ख़त्म होने वाली नहीं? हमने उस आलम के लिए क्या तैयारी किया है जो आलम कभी ख़त्म होने वाली नहीं, जो चाहे 100 साल के बाद, 200 साल के बाद कभी भी वो ज़िंदगी ख़त्म होने वाली नहीं, बल्कि यूँ कह लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसी ज़िंदगी को बनाने के लिए, उसी ज़िंदगी को संवारने के लिए ये मुख्तसर सी ज़िंदगी हमें और आपको यहाँ पर अता की है। हम में से हर शख्स इस बात से बखूबी वाकिफ है कि जब हम किसी दूसरे शहर में या मुल्क में शिफ्ट होना चाहते हैं तो वहाँ के लिए इंतज़ामात पहले से हम कर लेते हैं, यानी वहाँ अपने रहने का इंतज़ाम करते हैं, वहाँ खर्च करने के लिए पैसे का इंतज़ाम करते हैं, वहाँ के मौसम के हिसाब से कपड़े की तैयारी करते हैं, वहाँ के कानून से आगाही हासिल करते हैं, वहाँ की ज़ुबान को जानने की कोशिश करते हैं, वहाँ के तौर तरीके को जानने की कोशिश, वगैरह वगैरह। बिल्कुल इसी तरह हमारी ज़िंदगी एक सफ़र है और इसकी मंजिल आखरत है, इसकी मंजिल आखरत है। तो जब हम एक शहर से दूसरे शहर में शिफ्ट होने के लिए, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में शिफ्ट होने के लिए वहाँ के कवानीन को जानने की कोशिश करते हैं, वहाँ की तैयारी करते हैं, ज़्यादा राह अख्तियार करते हैं, हमने आखरत के लिए क्या तैयारी की है? हमें और आपको इस चीज़ को सोचना है, हमें और आपको इस पर गौर व फिक्र करना है कि हम एक जिंदगी गुजार रहे हैं जो बहुत मुख्तसर जिंदगी है, इसके बाद हमारी वो जिंदगी आने वाली है जो कभी खत्म होने वाली नहीं, जिसके बारे में हमें अल्लाह तबारक व तआला ने सब कुछ बता दिया है। लेकिन क्या हमने उसकी तैयारी भी की है? अगर नहीं की है तो क्यों नहीं की है? अगर हम गाफिल हैं तो क्यों गाफिल हैं? क्या हम मौत से गाफिल हो गए? क्या हमें यह यकीन नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें मौत देगा? क्या हमें यकीन नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला दोबारा जिंदा करेगा? क्या हमें यकीन नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला सबको जमा करेगा, फिर फैसला होगा, फिर यह जन्नत है और यह जहन्नम है? इस जिंदगी के बारे में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, तिर्मिजी की रवायत, कि यह जिंदगी मेरे लिए ऐसी है जैसे कोई मुसाफिर थक कर थोड़ी देर आराम करने के लिए ठहर जाए। मेरे भाई और दोस्तों, हमें चाहिए कि हम उस जिंदगी के लिए इससे बढ़कर के तैयारी करें, जिस तरह से हम यहाँ से एक शहर से दूसरे शहर शिफ्ट होने के लिए तैयारी करते हैं, इससे कहीं ज़्यादा बढ़कर हमें और आपको चाहिए कि हम उस आखरत के लिए, जो आखरत की ज़िंदगी कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, उसके लिए हम तैयारी करें। मौत के वक्त की बेहोशी का नाम सकरात है, याद रखना, मौत के वक्त की बेहोशी का नाम सकरात है। ये वो वक्त है जब इंसान दुनिया की जिंदगी से निकलकर उस दुनिया में जा रहा होता है जो दुनिया कभी खत्म होने वाली नहीं है, और इस जाने वाले को उस वक्त यकीन हो जाता है कि ये दुनिया तो एक धोखा थी,
लेकिन अब यकीन का कोई फायदा नहीं है। आखिरी वक्त पर उसको यकीन होता है, ऐसे यकीन आने से उसका कोई फायदा नहीं है। क्यों? इसलिए कि तौबा का दरवाजा बंद हो चुका होता है। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला कोई चीज कबूल नहीं फरमाता है। इरशाद रब्बानी है, अल्लाह तबारक व तआला सूरह काफ आयत नंबर 19 में इरशाद फरमाता है, वजाअत सकरतुल मौत बिलहक ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ, और मौत की बेहोशी बरहक खबर लेकर आ गई। यही वो हकीकत है जिसका जिसका जिसके एतराफ की बे जिसके एतराफ से तू राह फिरार अख्तियार करता था। यहां पर उसको मालूम हो जाता है कि आखरत बिल्कुल बरहक है, लेकिन उस वक्त वो वक्त निकल चुका होता है जब उसको तौबा करना था, अब तो उसका वक्त खत्म हो चुका है। मेरे भाई और दोस्तों, हमें सोचने की जरूरत है, हमें गौर व फिक्र करने की जरूरत है कि उस जिंदगी के लिए हमें तैयारी पहले से करनी है, ना कि उस वक्त जब मौत का फरिश्ता आ गया हो, ना कि उस वक्त जब जानकनी के आलम में हो। और इस ना खत्म होने वाली दुनिया में वो जब जा रहा होता है तो उसको ये पता चल जाता है कि हम नेक बख्त की हैसियत से दाखिल हो रहे हैं या बदबख्त की हैसियत से दाखिल हो रहे हैं। ऐसा ना हो कि हम ये दुनिया छोड़ रहे हों और हमारे सामने पूरा मंजर हो और हमें ये समझ में आ रहा हो, और यकीनन समझ में आएगा कि हम नेक बख्त होकर के जा रहे हैं या बदबख्त होते जा रहे हैं। ये सब कुछ जान रहा होता है वो शख्स जिसके पास मौत का फरिश्ता आ जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम अभी से आखिरत की तैयारी करें। इसलिए हमें चाहिए कि हम अभी से उस दुनिया के लिए, उस जिंदगी के लिए तैयारी करें जो जिंदगी कभी खत्म होने वाली नहीं है। उस जिंदगी के लिए खत्म करें, उस जिंदगी के लिए तैयारी करें जो जिंदगी हमेशा हमेशा रहने वाली है। मैं मोहतरम हजरात व ख्वातीन, हम अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें जन्नत में आला से आला मकाम नसीब फरमाए, और हमारी असल मंजिल जो है जन्नत है। अल्लाह तबारक व तआला जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। वाखर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।